गुली फुटी अभिनेता गोविंदा आहत निज बंधुकरू गुली फुटी से आहत होइछंती। निज लाइसेंस प्राप्त बंधुकरू असावधानता बसत गुली फुटीथिबा सूचना मिलिछि। गुली बाजिबा परे तांकु मेडिकल रे भर्ती करा जाइछि। सेठारे तांको गोडरू गुली बाहर करि दिया जाइछि। एबे से संपूर्ण सुस्थ थिबा तांको मैनेजर सूचना दैछंती। आज भोर प्राय 4:45 बेले एही घटना घटिछि। कोलकाता जिबा पई प्रस्तुत हेउथिबा बेले एही अघटना घटिथिला। परे तांको तुरंत मेडिकल को निया जाइथिला। सहयोगी प्रसन्नजित राय अधिक सूचना रही। प्रसन्नजित केवल आम कहीपर जे केवल गोविंदा फैन हुए समस्त आश्वस्तिकर खबर जे गोड़ू गुलीटी को बाहर करा जाइछि एवं से संपूर्ण सुस्थ अच्छा किंतु एते बड़ अघटन केमिति घटिगला। देखु प्रथम समय आरंभ करके समस्त को जनाऊँ से घटना को लेकिन सविशेष तथ्य आसी गोविंदा ऑफिशियल स्टेटमेंट आसी मैनेजर को पक्षर जो कहुला रिवॉल्वर टी से सफा करुले एवं से समय रिवॉल्वर टे तले पड़ जाइए अर्थात आम जहाँ अनुमान करूँ सन्देह कर गणमाध्यम जे रिवॉल्वर ट्रिगर बा रिवॉल्वर जो लॉक थाए से लॉक ऑन थिला से बंदूक टी चली जाइए बंदूक तले पड़ा पर रिवॉल्वर सेठू गुलटे गोड़े बाजी एवं सेठू गोविंदा आहत होती जहाँ प्राथमिक सूचना भी अनुमान करा सत कोलकाता बाहर गोविंदा फ्लाइट थिला 7:30 बेले तेणु यहाँ पूर्व से निजे प्रस्तुत होइकी एवं रिवॉल्वर को सब बेले गोविंदा कैरी करती जिते ओडिशा आसती से मैनेजर एवं से निजे सुरक्षा से रिवॉल्वर टी कैरी करती निज रिवॉल्वर ही घटनाटे घटी मुंबई पुलिस या तदंत आरंभ कर वर्तमान समय जहाँ बड़ खबर भी आसूची मुंबई पुलिस एक टीम गोविंदा सहित साक्षात कर परवर्ती समय किपरि भाव में घटनाटे घटिला क्यों कारण सठिक भाव में कहुच्छी जहाँ मैनेजर कहले ठीक ना पछरे किसी कहानी रही कि कारण जिते बड़े कौन प्रकार अघटन टे घटे से अनेक चारिपटू 360 डिग्री सन्देह सृष्टि करा जाए केवल परिस्थिति घटना घटी घटना पछरे सत कौन एगुड़ी वर्तमान समय पुलिस कारण प्रसन्नजित जेतिकी कुहा जाउछि जेतिकी तथ्य सामना को आसुछि वास्तव रे जेतिकी साधा सीधा लागुछि घटना सैया ना आउ किछि रहिछि कारण लाइसेंस प्राप्त बंधुक गोविंदा जहार आमे कहि परिबा दीर्घ दिन रु ताकू व्यवहार करुथिबे तार मेंटेनेंस केमती करा जाय से बेस भल भाबे जानिथिबे ता सत्ते भी एते बड़ भूल हैला केमती एथि पाई बोध हुए पुलिस आगो को तदंत बढ़ेबा निश्चित भाव में जिते आम भी जो अनुमान कर रिवॉल्वर टी जो थाए ट्रिगर को बहुत जोर प्रेस करने पड़े तापर ही सी फुटे ये कौन 303 बंदूक नुह कि कौन एयर गन नुह जहाँकि तले पड़गले कि बाजिगले गुली से फायर हो तो रिवॉल्वर रे गोटे ट्रिगर पाखे एक सेफ गार्ड थाए जो आम आंगुड़ी देकी आंगुड़ी देला से फायर कर तो एभली परिस्थिति तले पड़ जावा फायर से केमिति या पछरे केते सत्यता अच्छी तदंत करा सीसीटीवी से अंचल थिला नहीं जो रूम रे गोविंदा रिवॉल्वर टी सफा करुले कहुच्छी लॉन पाखे सफा करुले निज घर तो सेठी किए थिले से समय घटनास्थल उपस्थित किए थिले किसी संपर्क थिले बोली कहुच्छी जहाँकि घरे निज परिवार लोक छड़ा किसी संपर्क भी थिले परिवार लोके नथिले कि संपर्क थिले घर सहायक किसी थिले तो सेमानकु पचराउचरा करिपारे मुंबई पुलिस या तदंत करा जाय पारे एवं गोविंदा संपूर्ण स्पष्टीकरण जहाँ दिया जाउछि मैनेजर को पक्षरु वास्तव रे सेतिके साधा सीधा ना किछि रहस्य रहिछि ताकु नै पुलिस तदंतरु हुए तो आगु स्पष्ट हबो। बहुत बहुत धन्यवाद प्रसन्नजित आपनक सूचना।